ठीक है, ये अमरूल है, पहले वाला जो दिखाए थे पहले वीडियो में, खसी वाला, वही चीज़ है। इसको छील लिए। छीलने के बाद अब इसको काटेंगे। छिलाई अभी थोड़ा ये है, साफ हो गया। अब बढ़िया से छील लेते हैं। छीलने के बाद अब इसको पीस पीस करेंगे इस तरह से। हाथ में भी कटता है, इसलिए थोड़ा सावधानी से काटना पड़ता है। पीस पीस छोटा छोटा, जितना छोटा कीजिएगा उतना ठीक है। जैसे इसको चबाना नहीं है, इसको छोटा छोटा पीस करके जैसे दवा खाते हैं उस तरह पार करना है, इसलिए छोटा छोटा पीस करते हैं। चिबाइएगा तो जीभ छील देगा, इसलिए इसको चिबाना नहीं है। ठीक है, आराम से इसको छोटा छोटा काटते हैं। उसके बाद कटाई हो गया। कटाई होने के बाद इसमें अब गोल मिर्च डालेंगे 9 पीस। ये गोल मिर्च है, इनके 9 पीस देना है। ठीक है, यानी गोलकी है। अब इसको तोड़ेंगे हल्का सा, बस हल्का हल्का तोड़ाई करते हैं। बस हो गया। अब इसको मिक्सिंग कर देंगे। मिक्सिंग करने के बाद इसमें अब कढ़ाई में घी डालेंगे। ठीक है, कढ़ाई में घी डाल दिए, ज़्यादा नहीं, 2 चम्मच देसी घी। देसी नहीं मिलेगा तो मोटन भी चलेगा। ठीक है, इसमें हल्का सा नमक दे दिए। अब इसको घी में फ्राई कर रहे हैं। इसको थोड़ा लाल हो जाएगा तो उतार देना है। छोटा बच्चा के लिए नहीं है ये। अगर आपके घर में कोई बुजुर्ग ऐसा कर रहा है तो आप खिलाइए, एक रोज़ खिलाइए, पता चल जाएगा, इसका फ़ायदा मिल जाएगा। बस हो गया तैयार। अब इसको हम खा के ट्राई करते हैं। इसको थोड़ा ठंडा होने के बाद इस तरह लाल हो जाएगा तो उतार देना है। देख लीजिए, सब लाल हो गया, बढ़िया से फ्राई हो गया। कढ़ाई उतार दिए आग से। अब इसको खाली करना है, किसी बर्तन में रखेंगे, किसी भी तरह का बर्तन हो। खाली हो गया बर्तन में। अब इसको हम खा के दिखाते हैं, इसी तरह खाना है। चबाना नहीं है, पार कर देना है। रोटी के साथ भी पार कर सकते हैं, लेकिन चबाना नहीं है।
सत्तू के साथ भी खा सकते हैं। बहुत सारे आदमी सत्तू के साथ खाता है। ठीक है, 3 रोज में खांसी आपका छूमंतर हो जाएगा।